Hi everyone, so welcome to the channel and the series of puzzles. So we are doing part 9 today. If you have not watched the previous videos, please watch those also, because again the idea is same that we are building logical skills for CAT 2023, which takes time. So every day one puzzle if you do right, it will be very clear about your logical skills, correct? All right, because again speaking that these are the kind of puzzles that or the logic of that might appear in CAT also, and I have done some of the questions based on which the actual questions has come, right? For example, we have done cryptography question, right? Cryptarithms, okay, alphanumeric questions is it is also called, right? And many a times in CAT, there are questions based on that, right? So last I remember CAT 19, I think first lot, there was a question based on that, right? So it can come in 2, 3, 4 years, right? So it's better to be handy, correct? So today also we will be doing the same kind of puzzles, right? Comparatively easier than the last puzzle we have done on alphanumeric question, correct? All right, let's start then. So this is my brief introduction. You can join the Telegram channel because I am posting the puzzles before in hand so that you can solve it and then watch the video, correct? All right. This is today's puzzle. Again, one cryptarithms बोल लो या फिर अल्फानुमेरिक बोल लो, इट्स वन ऑफ द सेम थिंग. सो आई ऑल्सो गिव यू द डेटा अबाउट द सेम, द आइडिया अबाउट द सेम दैट हाउ दिस वर्क्स, राइट? So in the multiplication given below, each letter represents a different digit. So even if it is not mentioned, it is by default, you can say it is there. So wherever A is there, it has to be same digit. Wherever D is there, it has to be same digit, correct? It and different letters always represent different numbers, different digits, okay? So pause the video, give it a try, and then if you have not solved it, so then you can resume and watch the solution. This is easy, right? So I think everybody who is logically sound can do it. Okay. All right then. So I think सबने कर लिया होगा. Let's start how to solve it, right? So इस बार ये मल्टीप्लिकेशन है हमारे पास. So it's kind of the same that b multiply by a gives you a two digit number. c multiply by a gives you a two digit number, right? हम नॉर्मली ऐसे क्रॉस लगाते हैं ना यहाँ पे. लगाया नहीं हुआ. एंड देन यू एड दिस एंड दैट गिव्स यू डी डी डी. Now always think about कि where from where you can find the hint. Every puzzle is different, right? So कहाँ से किसका हिंट मिलेगा, we don't know, है ना? अब यहाँ पे क्या हमको एक मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट मिलता है कि ये डी और ये डी ये सेम है, तो जो होना भी चाहिए, है ना, एक्चुअल नंबर्स के साथ. बाकी ए बी सी जी ई एफ सब डिफरेंट है, तो मुझे इसके बारे में कुछ पता ही नहीं है. इनफैक्ट द ओनली पॉइंट इज कि ए इंटू बी करोगे तो यूनिट प्लेस डी आएगा, है ना, दैट्स इट, करेक्ट. बट उससे बहुत ज्यादा इन्फॉर्मेशन तो नहीं मिलती है मुझे, करेक्ट. जो मैंने आपको पहले क्वेश्चन दिए थे, द पजल वी हैव डन ऑन अल्फा न्यूमेरिक, सो आई हैव डन सम होमवर्क ऑल्सो, राइट? सो इफ यू हैव सॉल्व इट, तो आपको शायद वहां पे आइडिया मिला होगा कि हाँ वो तो हम इजिली कर सकते थे, करेक्ट. चलिए इसका कैसे करेंगे, और वी विल ऑल्सो टॉक अबाउट सॉल्यूशन ऑफ दोज पजल्स विच वी हैव डन, करेक्ट. ऑलराइट, सो यहाँ पर एक मेरे को मेजर पॉइंट अच्छा मिलता है कि ये जो नंबर है डी डी डी, इसका मतलब इट्स काइंड ऑफ 1 1 1 2 2 2 3 3 3, ऐसा कुछ नंबर है, राइट? और जैसे मान लो 3 3 3 है, सो आई कैन राइट दैट 3 × 111. सो ऐसा कोई भी नंबर होगा, डी कैन बी एनी डिजिट, राइट? सो कैन आई राइट दिस एज डी इंटू 111. अब 111 क्या हो गया, 111 इज 3 × 37. अब इसमें डी कैन बी 1 2 3 कुछ भी हो सकता है ना. ये एक सिंगल डिजिट नंबर है और एक एक डबल डिजिट नंबर है, उसको मल्टीप्लाई करके आपका ये आ रहा है. सो दिस इज इक्वल टू ए इंटू सी बी, है ना, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन. तो मुझे एक टू डिजिट नंबर तो चाहिए, और 37 इज ए टू डिजिट नंबर, इसके बिना काम चलेगा नहीं. सो कैन आई से इसको तो मुझे लेना ही पड़ेगा. तो एक अगर टू डिजिट नंबर मैं ले ही रहा हूँ बाई डिफॉल्ट,
और यहां पर भी एक 2 डिजिट नंबर है, तो ये और कोई नहीं, यही होना चाहिए, और कोई चांस ही नहीं है। तो क्या ना, इसे इसकी जगह पे तो पक्का ही 37 आएगा, मतलब मुझे सी और बी तो मिल गया। अब ए क्या होगा? ए होगा बेसिकली 3 × d के बराबर, है ना। अब d अगर 1 है ना, क्या क्या पॉसिबिलिटी है कि d इक्वल टू 1 हो जाए, d इक्वल टू 2 हो जाए, या d इक्वल टू 3 हो जाए। उसके ऊपर हो नहीं सकता, बिकॉज अगर आप d को 4 ले लोगे तो 3d विल बिकम ए 4 डिजिट नंबर, बट इसको तो सिंगल डिजिट नंबर होना है। तीन ही पॉसिबिलिटी रहेगी। इसमें देख लेते हैं आप कितना दे रहे हैं, राइट। सपोज आप कह रहे हो कि d इक्वल टू 1 है, d इक्वल टू 1 होने का मतलब हो गया कि a जो है 3d के बराबर है ना। तो यहां पर a हो जाएगा 1, सॉरी 3, यहां पर a हो जाएगा 6, और यहां पर a हो जाएगा 9। तो हमको a भी मिल गया है ना तीन केसेस में, और c और b भी मिल गया। अब नाउ आई जस्ट नीड टू पुल इट, राइट। अगर मैं फर्स्ट केस लेता हूं, तो a 3 हो गया, इनटू 37 करूंगा, तो व्हाट विल आई गेट? 3 × 27 = 21। फिर क्रॉस लगाएंगे, 3 × 3 आएगा 9, ऐड करके आ जाएगा 111। आ तो गया, बट द प्रॉब्लम इज कि ये तो 2 डिजिट नंबर आना चाहिए था, जबकि यहाँ पर सिंगल डिजिट नंबर आ रहा है, तो ये केस रूल्ड आउट हो गया। ठीक है, 6 लेके देखते हैं। 6 अगर मैं लूंगा, 37 से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, 6 × 7 = 42। यहाँ आ गया 2, यहाँ आ गया 4। फिर क्रॉस लगाया, 3 × 6 आ गया 18। चलो अच्छी बात है ना। ऐड करेंगे तो आ जाएगा 2, 2 एंड 2। नाउ मैच है ना, यहाँ पर डी कितना है? 2। तो जहां जहां डी है वहां 2 होना चाहिए। यहाँ डी है, यहाँ 2 है, इन तीनों में डी है, इन तीनों में 2 है, और कहीं 2 है नहीं। एंड रेस्ट ऑल द डिजिट्स आर डिफरेंट, 6, 7, 3, 1, 4, 8। इसका मतलब ये हमको सेटिस्फाई कर गया मामला। सो दिस इज वन ऑफ द पॉसिबिलिटी। सो डी हमारा कितना आ गया? 2। बट वी नीड टू चेक द थर्ड केस ऑल्सो, बिकॉज अगर कैट में ऐसा क्वेश्चन आएगा सो देर माइट बी मल्टीपल आंसर ऑल्सो, है ना। तो सारी पॉसिबिलिटीज हम चेक करेंगे। सो अगर यहाँ पे हम 9 ले लेंगे, सो 9 × 37 करेंगे तो क्या होगा? 7 × 9 = 63। क्रॉस लगाया, 3 × 9 = 27, ऐड करके आएगा 3, 3, 3। तो यहाँ पर डी हो गया 3, बट उसमें प्रॉब्लम यह है कि ये भी 3 है, और जबकि यहां पर ये है सी। तो अगर डी 3 है तो सी 3 नहीं हो सकता, है ना। डिफरेंट डिजिट्स, डिफरेंट जो अल्फाबेट है वो डिफरेंट डिजिट्स ही रिप्रेजेंट करेंगे, मतलब ये केस हो गया रूल्ड आउट। सो वी कैन सर्टेनली से ना कि डी पक्का ही 2 है। क्लियर है? कंपैरेटिवली इजी था, राइट। जस्ट नीड टू क्लिक द राइट बटन कि यहां से स्टार्ट करना है, दैट विल गिव यू एन आइडिया। तो कुछ कुछ नंबर से आप जब खेलते हो तो यू गेट एन आइडिया कि ऐसे नंबर्स कब कब आते हैं। जैसे एक बहुत फेमस है, 1001 = 3, सॉरी 7 × 11 × 13। इसका यूज कई बार हुआ है कैट और काफी डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स के अंदर। एंड व्हेन यू मल्टीप्लाई ए 3 डिजिट नंबर विद दिस, इट गिव्स यू 6 डिजिट नंबर विद रिपीटेड डिजिट्स। लेट्स से टू ए बी सी करोगे तो ये आपका मिलेगा ABC ABC, है ना। इसके ऊपर काफी यूज हुआ है, वो बाद में बात करेंगे। द पॉइंट इज कि इस तरह के पॉइंट्स अगर आप माइंड में रहते हैं तो इट विल बी इजियर टू क्रैक सच काइंड ऑफ पजल्स। ठीक है, हम वही वाली पजल्स कर रहे हैं जो कैट में एक्चुअली काम में आने वाली है। ठीक है, सो लास्ट टाइम आई हैव गिवन यू सम पजल्स, उसको भी डिस्कस कर लेते हैं। सो फर्स्ट आई गेव यू दैट 1 ABCDE × 3 गिव्स यू ABCDE and 1। ठीक है, यू नीड टू फाइंड आउट। तो ये आपका इजी वाला पार्ट था, करेक्ट। सो इसमें देखो, सिंपल लॉजिक लगाने, कुछ नहीं करना मेरे पास। 1 है, 1, 2, 3, 4, 5 नंबर और है मेरे पास, ये 3 है, और मुझे पता है कि यहाँ पे 1 आना चाहिए। सो जस्ट थिंक, 3 × what नंबर गिव्स यू 1? 3 को किससे मल्टीप्लाई करके 1 मिलता है? यूनिट प्लेस मतलब, है ना। तो 21 ही आएगा। सो पक्की बात है कि 3 × 7 करोगे तभी 21 होगा, उसका 1 यहाँ लिखोगे आप, एंड 2 विल बी कैरी फॉरवर्ड। अब इसका मतलब ई हो गया 7, ये भी ई है, ये भी 7 हो जाएगा। अब यहां ध्यान दो, ये जो डी था हमारे पास यहाँ पे ना,
यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड हमारा 2 है ना। सो 3 इंटू डी करके प्लस 2 किया होगा तब आपको ये 7 मिला होगा, राइट इजंट इट। 3 इंटू डी किया, फिर कैरी फॉरवर्ड 2 था उसको प्लस किया तो 7 आया, मतलब बिफोर एडिंग 2 वो 5 होना चाहिए, मतलब 3 इंटू डी करने पे यूनिट प्लेस 5 आना चाहिए थी, तभी वो 7 आएगी यहाँ पर प्लस 2 करने के बाद। सो कौन से नंबर को 3 से मल्टीप्लाई करके 5 मिलता है? 5 ओनली। तो देखो सेट हो रहा है ना, 3 इंटू 5 15 प्लस 2 17 का 7 आ गया, 1 कैरी फॉरवर्ड। अब ये 5 है तो ये भी 5 होगा, करेक्ट। अब ये कैसे मिला होगा? 3 इंटू दिस प्लस 1 गिव्स यू 5, यानी कि 1 ऐड करने से पहले 4 रहा होगा, तो 3 इंटू दिस गिव्स यू यूनिट प्लेसेस 4, तो 3 इंटू 8 करने पे 24 आता है, 24 हो गया प्लस 1 हो गया 25 हो गया, 5 यहाँ आ गया 2 कैरी फॉरवर्ड, ये 8 तो ये भी 8। अब ये 3 इंटू दिस प्लस 2 करके 8 मिला होगा, ये मतलब पहले 6 रहा होना चाहिए, है ना। सो 3 इंटू दिस नंबर्स गिव्स यू 6, सो 3 इंटू 2 आता है 6, तो 3 इंटू 2 6 प्लस 2 इज 8, कैरी फॉरवर्ड कुछ है नहीं इस बार, ये 2 है तो ये भी 2 है ना। अब 3 इंटू व्हाट नंबर गिव्स यू 2? 3 इंटू 4 इज 12, 3 इंटू 4 इज 12, 2 कैरी फॉरवर्ड, सॉरी 1 कैरी फॉरवर्ड, 3 इंटू 1 3 प्लस 1 4, सबको सेटिस्फाई कर गया, 142857 ये आपके बढ़ गए। बिल्कुल ऐसा ही क्वेश्चन किसी तो मैनेजमेंट एग्जाम में आया था, आई एम नॉट श्योर अबाउट कैट, बट किसी में तो आया हुआ है, बहुत पहले आया था इनफैक्ट, बट नॉट इन दिस फॉर्म एक्चुअली। इंटरेस्टिंगली सिमिलर क्वेश्चन बनता है 2 के साथ भी, 2 ए बी सी डी ई इज इंटू 3 इज इक्वल टू ए बी सी डी ई इंटू 2, तो सिमिलर लॉजिक से वो भी कर सकते हो आप, और ऑर्डर भी डिजिट्स का यही होगा जब आप सॉल्व करोगे तो, ठीक है। चलो एक और हमने किया था उसको भी डिस्कस कर लेते हैं, और लास्ट वाला तो अगर वो हो जाएगा तो देख वी कैन अगेन गिव यू होमवर्क। सेकेंड आई हैव गिवन ए बी सी डी इंटू 4 इज डी सी बी ए, एक 4 डिजिट नंबर को मल्टीप्लाई करो और आपको 4 डिजिट नंबर ही मिलता है इन रिवर्स ऑर्डर ऑफ द डिजिट्स, है ना। इसको कैसे स्टार्ट करेंगे? अभी मैंने आपको जैसे डिस्कस किया था यहाँ पर कि हर एक नंबर में कुछ ना कुछ ट्रिक छुपी होती है, जैसे पिछले वाले में तो इजी था बिकॉज वी हैव वन वन नंबर विद अस, वन आपके पास था तो आसान हो गया था, यहाँ पर आपको सोचना पड़ेगा कहाँ पर स्टार्ट कर सकते हैं। 4 इंटू डी करके ए मिलेगा, ठीक है वो तो कुछ भी हो सकता है ना। अभी 4 इंटू ए करके डी मिलेगा, एक बात ध्यान देने वाली बात ये है यहाँ पे कि जो आपका आंसर आ रहा है वो 4 डिजिट नंबर है, 5 डिजिट नंबर नहीं है। जैसे मान लो ए 3 हो जाए तो 4 इंटू 3 करके 12 मिलेगा, तो इट विल बी अ 5 डिजिट नंबर ना। ए अगर 2 से बड़ा हो, 3 4 5 6 कुछ भी है ना, तो ये मल्टीप्लाई करके आपको 5 डिजिट नंबर देगा, जो ऐसा नहीं है। इसका मतलब ए के पास दो ही चांस है, या तो ये 1 होगा या 2 होगा, करेक्ट। 0 नहीं सकता बिकॉज ऑब्वियसली अगर वो 4 डिजिट नंबर होगा ही नहीं उस केस में, है ना। सो ए क्या होगा, 1 या 2, यहां तक तो मुझे क्लियर मिल गया। अब दूसरी बात, आपने 4 को डी से मल्टीप्लाई किया तो भी ए आया था, अब क्या ऐसा पॉसिबल है कि 4 को डी से मल्टीप्लाई करो या किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करो और आपको यूनिट प्लेस 1 मिल जाए? नॉट पॉसिबल, 1 इज एन ऑड नंबर, 4 को किसी से मल्टीप्लाई करोगे तो इवन नंबर ही आएगा, तो 1 तो आ ही नहीं सकता ना यूनिट प्लेस पे, पक्का ही 2 आएगा। तो ए कितना हो गया हमारा, 2 स्टार्टिंग हो गई हमारी, है ना, 2 डैश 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 इंटू 4 गिव्स यू डैश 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 2। तो जो पिछला क्वेश्चन था वैसे ही कुछ बन गया यहाँ पे, है ना। 4 इंटू व्हाट गिव्स यू 2? 4 को किससे मल्टीप्लाई करके 2 आता है, वहां पर तो एक ही चांस बन रहा था बिकॉज वो ऑड नंबर था, है ना। यहाँ पर दो पॉसिबिलिटी है, या तो 4 इंटू 3 करके 12 आता है, या 4 इंटू 8 करके 12 आता है, सॉरी 32 आता है ना, यूनिट प्लेस 2 आता है। तो डी या तो 3 होगा या 8 होगा। अब आप यहाँ पर सोचते हैं, जब आपने 4 इंटू ए किया होगा यानी कि 4 इंटू 2 किया होगा, तो 3 कैसे मिल सकता है? 4 इंटू 2 करके तो 8 ही मिलेगा ना, 9 भी मिल सकता था अगर कैरी फॉरवर्ड कुछ आता पीछे से, लेकिन ऐसा तो नहीं हो रहा है ना, क्योंकि डी के पास दो ही पॉसिबिलिटी है, 3 या 8। अब 3 तो पॉसिबल है नहीं बिकॉज 4 इंटू 2 करोगे तो 8 तो आएगा ही आएगा, उससे या उससे बड़ा आएगा, तो डी पक्का क्या हो गया हमारे पास, 8। ठीक, चलो यहां तो बात बन गई।
अब बाकी के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है मेरे पास, लेकिन ये पक्का पता है 4 × 8 करके 32 आया, तो यहाँ पर 3 कैरी फॉरवर्ड आया होगा, है ना। और सोचते हैं अब, अभी ध्यान दो, जब 4 × 2 किया तो 8 मिला, 9 तो नहीं मिला। 9 नहीं मिला इसका मतलब पीछे से कोई कैरी फॉरवर्ड नहीं आया है। कैरी फॉरवर्ड अगर नहीं आया तो जो बात हमने ए के लिए की थी वही बात हम बी के लिए भी करेंगे कि बी भी 2 से बड़ा नहीं हो सकता। बी के पास भी क्या चांस है, 1 हो या 2 हो, 0 भी हो सकता है, लेकिन ये है ना बिकॉज ये सेकंड डिजिट है, तो हो सकता है बी आपका 0 हो, 1 हो या 2 हो। अभी 2 तो देखो मैं ऑलरेडी असाइन कर चुका हूँ, तो वह तो वैसे भी आउट है, ठीक है। अब ये भी है, ये भी है, ध्यान दो, राइट। एक और बात सोचो, आपने जब 4 × C किया और यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड आपका 3 आया हुआ है ना, 4 × C इज एन इवन नंबर, उसमें +3 करके ऑड नंबर आएगा, ऑड नंबर आएगा तो बी ऑड नंबर होना चाहिए, तो 0 तो हो नहीं सकता ना। बी, ये बी था ना आपके पास, इसको हमने क्या 3 चांस दिए थे, 0, 1 या 2, 2 तो वैसे ही आउट हो गया था। 0 इसलिए आउट है क्योंकि 0 आ नहीं सकता, क्योंकि ऑड नंबर ही आएगा। 4 × C + 3 करके बी आता है यूनिट प्लेस पे, वो ऑड नंबर ही होना चाहिए बिकॉज 4 × C + 3 इज एन ऑड नंबर, इसका मतलब पक्की होगी कि ये 1 ही होगा। ये 1 है तो ये भी 1 है। अब ये 1 कैसे मिला है, 3 ऐड करके मिला था आपको, 4 × C किया फिर +3 करके ये आपको 1 मिला, यानी कि +3 करने से पहले 8 रहा होगा तभी आपका 1 आ रहा है। सो 4 × C से 8 आना चाहिए, तो 4 × 2 करके 8 आता है, लेकिन 2 तो आप ऑलरेडी साइन कर चुके हो, या 4 × 7 करके 8 28 आता है। तो आप देखो यहाँ पे सेट हो रहा है क्या, 4 × 7 28 + 3 करके 1 आ गया 31 का, और 3 कैरी फॉरवर्ड है, 4 × 1 + 3 इज 7, और 7 7 आना भी चाहिए। देखो मामला सेट, 2 1 7 8 × 4 गिव्स यू 8 7 1 2, करेक्ट। चलिए बढ़िया है। सो ऐसा ही एक और क्वेश्चन दिया था, अगर नहीं देखा तो उस वीडियो में जाके एक बार दोबारा देख लो, है ना, उसको ट्राई करो और कमेंट में आंसर कर देना, ठीक है। यहाँ दोबारा बता देता हूँ, इसी का भाई था वो, ABCDE इंटू 4 इज EDCBA, 5 डिजिट नंबर के लिए इस बार, ये 90% लॉजिक यही चलेगा, एक ही नंबर आपको एक्स्ट्रा निकालना पड़ेगा, अदरवाइज यही रहने वाले हैं, करेक्ट है जी। चलिए, विल सी यू अगेन इन नेक्स्ट वीडियो, कीप वॉचिंग, कीप लाइक द चैनल, टू वॉच द अदर वीडियोज ऑल्सो, करेक्ट। चलिए, ऑल राइट, बाय बाय।